Good morning, students. Good morning, everyone. This is Dr. Anurag Singh. I welcome you on board to the present session of Daily Current Affairs Express on India's largest online learning platform, that is Unacademy. तो अनअकैडमी के YouTube चैनल लेट्स क्रैक यूपीएससी सीएससी में आप सभी लोगों का स्वागत है स्टूडेंट्स. आज के सेशन में वी आर गोइंग टू सी सम क्रूशियल करंट अफेयर्स पब्लिश इन वेरियस न्यूज़पेपर्स अक्रॉस द कंट्री लाइक द हिंदू, द इंडियन एक्सप्रेस, लाइव मिंट एंड फाइनेंशियल एक्सप्रेस. बट बिफोर प्रोसीडिंग अहेड लेट मी नो स्टूडेंट्स इफ आई एम ऑडिबल एंड विजिबल टू ऑल ऑफ यू. यस, नमस्कार, गुड मॉर्निंग, जय हिंद. आई होप ऑल ऑफ यू आर फिट एंड फाइन एंड दिवाली की शुभकामनाएं आप सभी लोगों के साथ में. And may all your wishes come true. And in the coming year, may all of you qualify in the UPSC. चलिए आगे बढ़ चलते हैं students. This is Dr. Anurag, a passionate UPSC mentor and expert in the field for the past one decade in offline mentoring, past one year in online mentoring upon the Unacademy platform. And in UPSC, I've appeared twice for the personality test in my 4 attempts and 4 mains. I've also worked as Assistant Commissioner Sales Taxes in the Uttar Pradesh State Services through UPPCS examination for 3 years, after which I resigned from the service to pursue my passion of mentoring the UPSC aspirants. And Telegram channel Unacademy _ Anurag Singh, जुड़ जाइएगा इस session के free PDF and further updates के लिए. And मैं advice करूँगा, download the Unacademy learning app and subscribe either upon the plus or upon the iconic platform. Plus पे आपको मिलेगा live classes and mock test का अनलिमिटेड एक्सेस, एंड आइकनिक में मेंटरशिप प्लान है, आपको एक मेंटर साइन किए जाएंगे. यू कैन सी द बेनिफिट्स ऑफ दिस प्लस लाइव क्लासेस, वीकली टेस्ट, स्टडी मटेरियल्स, अनलिमिटेड एक्सेस, स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज, एंड आइकनिक में कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट्स, पर्सनल कोचिंग, 1-to-1 डाउट सॉल्विंग, इवेल्युएटेड टेस्ट सीरीज, डेली आंसर राइटिंग, स्टडी बूस्टर सेशंस, एंड दीज आर द प्लान्स ऑफ 1-to-3 year प्लस. एंड आइकनिक आप देख सकते हैं अमाउंट्स कितने हैं, EMIs में पेमेंट कर सकते हैं, लोन्स आर अवेलेबल एट 0% इंटरेस्ट रेट. And yes, use referral code Anurag to get a 10% off on these plans and also get my notes, booklets and PDF free of cost. So, aap mere WhatsApp group pe jud jaiyega for the purpose of note sharing, and you will not need anything apart from my notes and NCRTs for the purpose of UPSC preparations. And students, you can see it here, these are new batches coming up 3rd November se, comprehensive batch courses for 2022 and 2023. You can see it here. And this is my profile link, Anurag IMS is the profile link upon the Unacademy app. Follow कीजिए मुझे, ठीक है. Unfortunately, last 2-3 days से classes नहीं हो पा रहे हैं app के ऊपर, free special classes. But today I'll be taking the classes. I'll share the link by 2 or 3 o'clock in the afternoon. ठीक है, तो follow कीजिए मेरा profile Unacademy app पर. चलिए बढ़ चलते हैं आगे एक बहुत ही मज़ेदार session की तरफ. 4 November है आज, 4 November 2021 से. Every news we are going to see from Decode Interlink Approach, DIA, Decode Interlink Approach, which is for the mains. Mains के लिए Decode Interlink Approach का मतलब क्या होता है? हर news जो भी important है वहाँ से 10-20 words उठाना है हमें और link करना है mains के, लिखना है mains में answer writing में to get some extra marks, to get some extra 1 number, 2 number per question per answer. And students, इसके अलावा एक 360 degree approach है. 360 डिग्री अप्रोच का मतलब होता है उस टॉपिक को खंगाल लेना है, ताकि वहाँ से कितने, वहाँ से कौन से क्वेश्चन, टफेस्ट क्वेश्चन विच कैन कम इन द प्रीलिम्स, वी हैव टू सी इट देयर. ओके, सो दैट्स इट. चलिए आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स और देखते हैं आज का पूरा सेशन और क्या क्या न्यूज़ है. एंड इंटेंसिव रिविजन भी रहता है. इंटेंसिव रिविजन का मतलब है दैट लास्ट डे का रिकैप हम लेते हैं टू एंश्योर कि हमारा रिविजन होता रहे एंड we are able to memorize the points easily and conceptualize the points easily. तो चलिए आगे बढ़ते हैं students. This is निकाल लीजिए atlas students, take out the atlas, GS paper 1, 2, 3 mains का syllabus निकालिए and news notebook निकालिए and साथ में 3-4 color के pen निकालिए. इन सब के बिना current affairs नहीं पढ़ पाओगे. You need these 4 things on your study table before proceeding ahead. Let's start today's session. Revision आज हम नहीं करेंगे, all because I could not prepare the revision points, but I will attach it in the PDF. No need to worry. Okay? And हम लोग कल revision देख लेंगे एक साथ, this 3rd and 4th November का. So studying the newspaper for UPSC Civil Services Examination is an art in itself. और वही आर्ट आपको गैदर करना, वही स्किल आपको मैं दे रहा हूँ यहाँ पे. चलिए, तो आज 4 November का न्यूज सिनॉप्सिस. सबसे पहला जीएस पेपर 2 इंटरनेशनल रिलेशंस एंड इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस के फील्ड से पहला न्यूज देख सकते हैं आप.
वन ग्रिड टू कनेक्ट फैसिलिटीज फॉर अ ग्रीन फ्यूचर की हर्डल्स। अब ध्यान दीजिएगा, व्हाई आम आई डिस्कसिंग दिस इंडियन एक्सप्रेस टॉपिक, इंडियन एक्सप्रेस दिस न्यूज इज पब्लिश्ड इन द इंटरनेशनल पेज, इंटरनेशनल पेज पर ये आया है, वन ग्रिड टू कनेक्ट फैसिलिटीज फॉर अ ग्रीन फ्यूचर। Now you will say that yesterday we discussed this topic, sir. Today we are going to discuss the key hurdles. I hope you agree to the point that there are challenges in implementing this project. Yes, challenges bahut zyada hain isme, is project mein. Kaisa challenges hai? Dhyan dijiyega students. Sabse pehli baat connection transmission lines. Are they going to require huge investments? Tell me, huge investments. Bhai pure विश्व को एक grid में जोड़ना है तो इतना आसान तो नहीं होगा। एग्री कर रहे हैं? तो ट्रांसमिशन लाइंस विल रिक्वायर ह्यूज इन्वेस्टमेंट्स। यहां इंडिया में ट्रांसमिशन लाइन स्टेट लेवल पर, डिस्ट्रिक्ट लेवल पर ठीक से नहीं चल रहा है, ठीक है, एंड हैवी इन्वेस्टमेंट्स चाहिए होते हैं। इट्स अ क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर, यू कैन सी इट हियर, क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर। सो दिस क्वेश्चन कैन बी आस्क्ड इन द मेंस, दिस क्वेश्चन कैन बी आस्क्ड इन द इंटरव्यू, इंटरव्यू में, साक्षात्कार में और आपके मेंस की एग्जामिनेशन में ये सवाल पूछा जा सकता है। वन वर्ल्ड वन सन वन वर्ल्ड वन ग्रिड, ये वन सन वन वर्ल्ड वन ग्रिड प्रोजेक्ट के हर्डल्स क्या, ट्रांसमिशन लाइंस का एस्टैब्लिशमेंट, एंड सेकंड ह्यूज इन्वेस्टमेंट्स, कहां से आएंगे पैसे ये देखिए, एंड थर्ड पॉइंट, आर देयर गोइंग टू बी वेस्टेजेस, टेल मी, यस वेस्टेज तो रहेगा ही, आर देयर गोइंग टू बी वेस्टेज ऑफ द पावर, यस इन ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन लॉसेज, ये देखिए ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन लॉसेज, तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा फीजिबिलिटी में, देखिए कुछ चीज़ें होती हैं किताबों में अच्छी लगती हैं और प्रैक्टिकल में लाने में बहुत मुश्किल होता है। तो दिस प्रोजेक्ट इज़ वन सच प्रोजेक्ट विच विल रिक्वायर मैसिव मैसिव इन्वेस्टमेंट्स टू एंश्योर दैट ट्रांसमिशन लाइंस आर लेड डाउन, एंड सेकेंड ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन लॉसेज आर मिनिमाइज। ये देखिए यहाँ लिखा हुआ है, ट्रांसमिशन ऑफ पावर अक्रॉस वास्ट डिस्टेंसेज वुड रिक्वायर लार्ज कैपिटल इन्वेस्टमेंट टू सेटअप लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइंस विद पावर ट्रांसमिशन पोटेंशियली स्टिल बींग वेरी एक्सपेंसिव अक्रॉस ग्रेट डिस्टेंसेज। आज की तारीख में भी जितना भी विश्व आगे बढ़ गया, हाउ सो एवर वी हैव डेवलप्ड, बट येट देर इज वन नेगेटिव पॉइंट, स्टिल द ट्रांसमिशन ऑफ पावर ओवर लार्ज डिस्टेंसेज रिक्वायर ह्यूज मनी। ये देखिए यहाँ लिखा हुआ है, इट्स वेरी एक्सपेंसिव। सो टेल मी स्टूडेंट्स, इज दिस गोइंग टू पुट अप इन्फ्लेशन इन द पावर प्राइसेज, टेल मी इन्फ्लेशन इन पावर प्राइसेज। ये देखिए, तो देखिए अब या तो पैसा लिया जाएगा भाई कस्टमर से, अब कोई कंपनी तो लॉस सहेगी नहीं इसमें, एग्री कर रहे हैं, या कस्टमर से लिया जाएगा प्राइस, या कंपनी को लॉस सहना पड़ेगा, तो कंपनी लॉस सहेगी नहीं, कस्टमर, इन शॉर्ट इन्फ्लेशन इन द पावर प्राइसेस इज गोइंग टू बी अ नेचुरल कंसीक्वेंस ऑफ दिस इनिशिएटिव, दैट्स इट। और उसके अलावा देखिए यहाँ लिखा हुआ है, लेकिन लिखा हुआ है कि एक रास्ता भी है, अब इतनी सारी चैलेंजेस बता दिए देख के ही अब लगने लगा यार बड़ा चैलेंज है, ठीक है, लेकिन एक रास्ता दिखा दिया यहाँ पे लास्ट में, दैट प्रॉब्ली वी कैन बिगिन विद द नेबरिंग कंट्रीज, यस नेबरिंग कंट्रीज के साथ में शुरुआत कर सकते हैं सारे रीजन्स, एंड इसका शुरुआत इंडिया करेगा। ये देखिए, सो वी कैन स्टार्ट, एवरी कंट्री कैन स्टार्ट दिस वन सन वन वर्ल्ड वन ग्रेट कनेक्टिविटी विद द रीजनल, एट द रीजनल लेवल विद द नेबरिंग कंट्रीज, प्रॉब्ली उतना तो कर सकते हैं हम लोग, येस दिस इज द वे आउट, एंड दिस कैन स्टार्ट विद इंडिया टेकिंग द इनिशिएटिव विच वी डिस्कस्ड यस्टरडे। कल लाइव मिंट में हम लोगों ने डिस्कस किया था स्टूडेंट्स पावर शेयरिंग बिटवीन इंडिया एंड नेबरिंग कंट्रीज। ये देखिए, सो दिस वन वन ग्रिड, अब ये दिस न्यूज वाई हैड आई टीच दिस फॉर द इंटरव्यू, रिमेंबर द पॉइंट द चैलेंजेस ऑफ वन सन वन वर्ल्ड वन ग्रिड, इतना याद कर लीजिएगा, ये मैं अटैच किए रहूंगा पीडीएफ में, नो नीड टू वरी एट ऑल। एंड क्या कहते हैं दिस आफ्टर इंडिया, आफ्टर दिस न्यूज देर इज वन एक्स्ट्रा न्यूज, देखे यहाँ पे आ गया, बात हो रही है एक ग्रिड की, और यहाँ देखिए नेपाल इज सेट टू सेल सरप्लस इलेक्ट्रिसिटी इन इंडियाज एनर्जी एक्सचेंज मार्केट, फॉर द फर्स्ट टाइम नेपाल विल सेल इट सरप्लस पावर टू इंडिया एट अ कॉम्पिटिटिव रेट आफ्टर न्यू दिल्ली अलाउड द नेबरिंग कंट्रीज। सी दिस वॉज द न्यूज यस्टरडे, आई होप यू एग्री, कल आपने न्यूज पढ़ा था साउथ एशिया में ग्रिड कनेक्टिविटी, ये देखिए, और इसका पहला न्यूज आ गया यहाँ पे, न्यू दिल्ली अलाउइंग द नेबर कंट्रीज टू ट्रेड इट्स पावर इन द इंडिया पावर एक्सचेंज मार्केट, शुरुआत हो गई ग्लोबलाइजेशन इन पावर सेक्टर। ये देखिए globalization in power sector, you can see it here, yes removal, what is the meaning of globalization, removal of the borders,
बॉर्डरलेस वर्ल्ड, यस, बॉर्डर्स खत्म कर दो, बाउंड्रीज खत्म कर दो, और यही तो ग्लोबलाइजेशन का डेफिनेशन है. इन कल्चर रिमूव द बाउंड्रीज, इन इकोनॉमी रिमूव द बाउंड्रीज, इन पावर सेक्टर रिमूव द बाउंड्रीज एंड establish a common grid. So India is establishing it with the neighboring countries, and Nepal is set to sell surplus power in India's energy exchange market. And ये देखिए यहाँ पे नेपाल का maximum energy कैसे derive होता है, HEP, and that too India has helped a lot. देखिए hydroelectric power, and India has helped a lot in the establishment of all the HEP plants of Nepal. Yes, very very important. ये देखिए तो इस न्यूज को, वेयर टू लिंक दिस न्यूज, दिस न्यूज कैन बी लिंक्ड इन जीएस पेपर 1 ग्लोबलाइजेशन एंड जीएस पेपर 3 ग्लोबलाइजेशन इन द पावर सेक्टर. यस, एंड दिस न्यूज कैन ऑल्सो बी लिंक्ड विद इंडिया नेपाल रिलेशंस. डू यू एग्री, इंडिया नेपाल रिलेशंस प्रोस्पेक्ट्स, बढ़ोतरी, रिलेशंस कैसे आगे बढ़ सकते हैं, हाउ कैन द रिलेशंस इंप्रूव बिटवीन इंडिया एंड नेपाल. वन क्लासिकल एग्जांपल पावर. यस, वी ऑलवेज टॉक अबाउट डिफेंस, वी ऑलवेज टॉक अबाउट ट्रेड, वी ऑल्सो ऑलवेज टॉक अबाउट कल्चर बिटवीन इंडिया एंड नेपाल. Now power can be a big, big determinant of India-Nepal relations. ये देखिए, so have a look students, prospects of India-Nepal. ये देखिए prospects में इन जगहों पे cooperation हो सकता है, देखिए संभावनाएं कहाँ कहाँ cooperation हो सकता है. And one is renewable energy. Do you agree? And power sharing, यहाँ लिख दीजिए. ये देखिए power sharing. ये देखिए, so will this improve India-Nepal relations? Let's hope for the best. Because Nepal and India relations are on a downswing since last year. Yes, जब से वो सनक चढ़ी वहाँ पे मन में, that लिपुलेख पास का मैप गड़बड़ किया वहाँ नेपाल में, उसके बाद से प्राइम मिनिस्टर ऑफ नेपाल ने, उसके बाद से रिलेशंस डाउनस्विंग पे चले गए. एंड दैट वॉज द, हम लोग देखा था, दैट माइट हैव बीन अ इंस्टिगेशन बाई चाइना टू डू दिस. यस, चाइना की तरफ से इंस्टिगेशन टू नेपाल. So renewable energy and power sharing can be a big, big India-Nepal relations के लिए, improvement के लिए can be a big determinant. Yes, इसे जरूर से link कीजिएगा students. तो चलिए आगे बढ़ जाए. ये देखिए आगे में, तो यहाँ पे इस न्यूज को तो दो जगह लिंक हो सकता है. कैसे न्यूज लिंक कीजिएगा? फॉर एग्जाम्पल सवाल ऐसे आ सकता है स्टूडेंट्स, अलग से भी सवाल आ सकता है, दैट डू यू थिंक दैट the grid connectivity between India and neighboring countries will play a big role in integrating South Asia. आइए देखते हैं, एक सवाल यहाँ लिख देते हैं, हम फुल फ्लेज्ड क्वेश्चन दे रहे हैं आपको यहाँ पे. Do you agree that grid connectivity in South Asia, connectivity in South Asia will go a long way in integrating the region, will go a long way in integrating the region. Yes, ye dekhi, give reasons to support your answer in integrating the region. Yes, ye dekhi, ye full fledged question aa sakta hai. India Nepal, yes, integration hoga. India Bhutan, integration hoga. India Bangladesh, ye sab surplus nations se power mein de sakte hain power India ko, theek hai. In the region, give reasons to support your answer. Ye dekhi, ठीक है. डू यू एग्री दैट ग्रिड कनेक्टिविटी इन साउथ एशिया विल गो अ लॉन्ग वे इन इंटीग्रेटिंग द रीजन, गिव रीजंस 10 मार्क्स फ्रॉम 50 वर्ड्स. दिस कैन बी अ फुल फ्लेज्ड क्वेश्चन. अगर एग्जामिनर तंग करने के हद तक आ गए, तो एंड तंग करने की हद तक आ रहे हैं आप एग्जामिनर यूपीएससी में, दिस क्वेश्चन कैन बी आस्क्ड. दिस इज अ ट्विस्टेड क्वेश्चन, स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन कैन बी कमेंट अपॉन दिस द डाउन स्विंग इन इंडिया नेपाल रिलेशन सिंस लास्ट टू ईयर्स. सवाल अगर ये आएगा तो आप लिख दीजिएगा लास्ट में, दैट रिसेंटली इंडिया एंड नेपाल हैव साइंड द ग्रिड कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट एंड नेपाल इज सेट टू सेल सरप्लस पावर टू इंडिया विच कैन बी सीन एज अ गुड साइन इन रिलेशंस. दैट्स इट. क्लियर स्टूडेंट्स? चलिए आगे, मीन्स देख रहे हैं आप, मैं अंत में कंक्लूजन में, देखिए यही होता है न्यूज का बड़ा रोल. कंक्लूजन में आप एक नंबर मिल सकता है आपको, अगर आपने लिंक कर दिया ये न्यूज तो दैट्स इट. चलिए आगे बढ़ जाए स्टूडेंट्स. नेक्स्ट न्यूज, यूएस पुट्स इजरायली मेकर ऑफ पेगासस स्पाइवेयर ऑन ब्लैकलिस्ट. नाउ दिस इज नथिंग न्यू फॉर यूएस. यूएस पुट्स एवरी अदर कंट्री और द प्राइवेट कंपनीज जो यूएस के रूल्स एंड लॉ से खिलाफ जाते हैं तो उनको ब्लैकलिस्ट करता है. ब्लैकलिस्ट का मतलब होता है फंडिंग बंद,
और इनके ऊपर नजर रखना चालू, जैसे आपके पेरेंट्स करते हैं। आपको अगर ब्लैक लिस्ट में रख दिया तो आपकी फंडिंग बंद और नजर रखना चालू, और अगर ब्लैक लिस्ट से निकाल कर नॉर्मल लिस्ट में रख दिया तो फंडिंग चालू, नजर रखना बंद। दिस इज द कंसेप्ट, ये देखिए। सो यूएस अथॉरिटीज ऑन वेडनेसडे पुट द इजरायली मेकर ऑफ द पेगासस स्पाईवेयर ऑन द लिस्ट ऑफ रेस्ट्रिक्टेड कंपनीज, रेस्ट्रिक्टेड प्राइवेट कंपनीज, ये देखिए, रेस्ट्रिक्टेड प्राइवेट कंपनीज। टेकिंग एम एट सॉफ्टवेयर सेंट्रल टू अ स्कैंडल ओवर सर्विलांस, सर्विलांस के ऊपर, ये देखिए सर्विलांस। नो दिस हैज जोल्टेड द होल ऑफ द वर्ल्ड स्टूडेंट्स, दिस टेक्नोलॉजी। यस, अब मैंने बताया था आपको पेगासस स्पाईवेयर पर जीरो क्लिक्स एक्सप्लॉइट्स, ये देखिए जीरो क्लिक एक्सप्लॉइट्स, आपने क्लिक भी नहीं किया और फिर भी ये डाउनलोड हो गया मोबाइल फोन में, बिना आपके जाने आपका बिजनेस कर रहा, आपकी जासूसी कर रहा है, ये देखिए। बात समझ में आ रही है? तो ये देखिए रेस्ट्रिक्टेड सर्विलांस, सर्विलांस के, सर्विलांस करने के कारण, सर्विलांस देखिए, दिस इज द यूज ऑफ नेगेटिव यूज ऑफ टेक। डू यू एग्री स्टूडेंट्स, नेगेटिव यूज ऑफ टेक्नोलॉजी। इसीलिए जब भी एक ऐसे आ सकता है, जब भी ऐसे आया हुआ है स्टूडेंट्स पहले भी टेक्नोलॉजी के ऊपर, या एक क्वेश्चन आ सकता है, टेक्नोलॉजी इज अ डबल एजेड सोर्ड। यस, डबल एजेड सोर्ड, ये देखिए, इसके फायदे भी हैं और घाटे भी हैं टेक के, ये देखिए। तो ये घाटों में, ये घाटे मीन्स आपको जो डिसएडवांटेजेस, द कंसर्न्स, यू कैन पुट दिस एग्जांपल, द पेगासस स्पाईवेयर, दिस इज इट। क्लियर? तो आप देख रहे हैं, मीन्स वी आर ऑल्सो सीइंग दैट एसए में सवाल, एसए में कैसे लिंक कर सकते हैं, क्या आ सकता है टेक्नोलॉजी में, टेक पे कुछ भी आएगा, प्लीज लिंक दिस न्यूज, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो चलिए, क्या इस न्यूज को कहीं पुटअप करना है? नहीं, बट इतना याद रखिए, पेगासस स्पाईवेयर के ऊपर अब नजर रखनी शुरू कर दिया है यूएस ने, इसका मतलब है अदर कंट्रीज विल फॉलो सूट। यस, अदर कंट्रीज विल फॉलो सूट एंड माइट बी वी नीड अ ग्लोबल एग्रीमेंट ओवर सच टाइप ऑफ, ग्लोबल एग्रीमेंट टू प्रिवेंट सच टाइप ऑफ सर्विलांस। यस, आगे बढ़ते हैं। ये देखिए, कल का ही न्यूज था, डिस्कस नहीं कर पाते। इंडिया कॉल्स फॉर अ हाइक इन क्लाइमेट फाइनेंस टू $1 ट्रिलियन, $1 ट्रिलियन। जोसेफ बाइडेन सुन के थोड़ा परेशान है, बट ही सिटिंग ऑन द चेयर एंड थिंकिंग दैट ओके, ठीक है, इंडिया बोल रहा है, देखते हैं, बात करते हैं। डोनाल्ड ट्रंप वुड हैव बीन देयर, ही वुड हैव स्टूड अप एंड गॉन होम। व्हाई? ही हैड टोल्ड दैट व्हाट इज क्लाइमेट चेंज, आई डोंट अंडरस्टैंड इट, एंड व्हाट इज दिस फाइनेंस, आई डोंट अंडरस्टैंड इट। डेवलपिंग कंट्रीज को कोई फाइनेंस नहीं चाहिए, और इंडिया डेवलप्ड कंट्री है, डेवलपिंग किसने कह दिया? वहीं पर उनका वो स्टेटमेंट आया था डोनाल्ड ट्रंप का, ये देखिए। Have a look. India calls for a hike in climate finance to $1 trillion at COP26 Glasgow. ये देखिए, India on Tuesday said that climate finance cannot continue at the levels decided in 2009 में, जिसपे जितने funding पर decide हुआ था। Funding क्यों चाहिए students? Funding चाहिए developing countries को, ये देखिए, developing countries को, ये देखिए। US is taking action against the Israeli company NSO out here because you know why? बिकॉज देर इज देर आर सम एस्पेक्ट्स। देखिए, यहाँ पे रिलेशंस भी साइड हो जाएंगे यूएस इसराइल के। मैं बता दूँ, ये ऐसा स्पाईवेयर है, मीन्स प्रेसिडेंट को भी डर रहेगा कि हम पता ही नहीं चलेगा दैट डाउनलोड हो गया है स्पाईवेयर उस मोबाइल फोन में। बहुत डेंजर स्पाईवेयर, दैट्स इट। तो ये देखिए, डेवलपिंग कंट्रीज को फंडिंग चाहिए, ठीक है, एंड डेवलपिंग कंट्रीज फंडिंग क्यों लेती हैं, क्यों, वाई डू दे नीड टू अडेप्ट टू द क्लाइमेट चेंज, अडेप्टेशन टू क्लाइमेट चेंज, ये देखिए। And this is the reason, students, this is the reason, specific reason, why in COPs, earlier COPs, Conference of Parties, ये COP number 26 है, earlier COPs, finance पे focus किया गया था, 2009 में बहुत बड़ा focus आया था discussions पे, और आप ध्यान दीजिएगा, ये 2009 में discussion जब आया था, Barack Obama was the president, US president at that time, and he was a big, big supporter of developing countries, funding to developing countries, yes. इंडिया ने कहा है अब दैट हमें अब थोड़ा $1 ट्रिलियन तक किया जाए पैसा, ये देखिए, डेवलपिंग कंट्रीज के लिए पर ईयर। यस, एंड इसके लिए इंडिया ने बना लिया लाइक माइंडेड डेवलपिंग कंट्रीज का ग्रुप। यूएस ने कहा, यार तुम ग्रुप बहुत तेज बनाते हो, ये देखिए, यूएस ने कहा तुम ग्रुप बहुत तेज बनाते हो, लाइक माइंडेड डेवलपिंग कंट्रीज, बना लिया फिर से ग्रुप, ये देखिए। स्पीकिंग एट द मिनिस्टेरियल मीटिंग ऑफ लाइक माइंडेड डेवलपिंग कंट्रीज एट द 26th इंटरनेशनल क्लाइमेट कॉन्फ्रेंस अंडरवे इन ग्लासगो, the union environment minister also called upon the lmdc like minded developing countries to work closely to protect their interests. ye dekhiye,
इंडिया ने कहा कि ग्रुप बनाना पड़ेगा यहाँ पे, डेवलपिंग कंट्रीज के लिए कोई है ही नहीं इस जगह पे, इसलिए ग्रुप बनाना पड़ेगा इस जगह पर, लाइक माइंडेड डेवलपिंग कंट्रीज। पता है क्यों ग्रुप बनता है? बार्गेन करने के लिए। देखिए बार्गेनिंग, ये देखिए बार्गेन करने के लिए। अब बार्गेन करने पे, अब बार्गेन अब जाकर ये इंडिया कहेगा $1 trillion दीजिए पैसा हम लोगों को, तो प्रेशर जाएगा जोसेफ बाइडेन के ऊपर, यूरोपियन यूनियन के ऊपर। ये देखिए, सो दिस इज द मीटिंग अटेंडेड बाई पीपल फ्रॉम चाइना, क्यूबा, निकारागुआ एंड वेनेजुएला एंड अदर्स, वॉज प्रेसाइडेड ओवर बाई बॉलीवियन प्रेसिडेंट लुइस अल्बर्टो कटेकोरा। सो आप देख रहे हैं साउथ अमेरिका, अफ्रीका, एशिया, सारे जगह से ये डेवलपिंग कंट्रीज यहाँ पे आकर कोऑपरेट कर रहे हैं इस जगह पे। इन्हीं को साउथ के कंट्रीज कहा जाता है, साउथ कंट्रीज ऑफ द साउथ। डू यू एग्री? साउथ मीन्स दक्षिण के देश जो डेवलपिंग है। देखिए कंट्रीज ऑफ द साउथ। सो बार्गेनिंग हैज इंक्रीज, और इसीलिए मैंने देखिए ये फंडिंग की बात कब शुरू हुई थी, 2009 में, और कब इस्टेब्लिश किया गया फंड, ये देखिए फंड वॉज इस्टेब्लिश, ग्रीन क्लाइमेट फंड नाम है इसका। इट वॉज इस्टेब्लिश एट COP नंबर 16 कैनकोन। ये देखिए कैनकोन इज इन मैक्सिको, यहीं पे COP, आज इज स्ट्रेट 10 COPs बैक मैक्सिको में मीटिंग हुई थी, वहीं पे ग्रीन क्लाइमेट फंड इट वॉज प्रैक्टिकली इस्टेब्लिश। ये देखिए द पर्पस, फंड फॉर इन्वेस्टमेंट इनटू लो एमिशन, लो एमिशन करने के लिए इन्वेस्टमेंट्स करना पड़ेगा, उसके लिए पैसा डेवलपिंग कंट्रीज के लिए। गोल ऑफ कीपिंग टेम्परेचर राइज लेस देन 2 degrees Celsius। ये देखिए इस ग्रीन क्लाइमेट फंड का हेडक्वार्टर्स सोंगडो इन साउथ कोरिया, दिस कैन कम इन द प्रीलिम्स। ये देखिए एंड कौन देगा पैसा? ऑफ कोर्स मिस्टर जोसेफ बाइडेन, एडवांस्ड इकोनॉमीज। ये देखिए डोनेशंस बाय द वर्ल्ड बैंक एंड अदर दिस इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस। एंड कितना है? $100 billion पर ईयर बाय 2020। देखिए $100 billion, इसी को इंडिया कह रहा है $1 trillion करो भाई पर ईयर, इसके बिना काम नहीं बनेगा। ये देखिए सो ग्रीन क्लाइमेट फंड जरूर से याद कर लीजिए स्टूडेंट्स। एंड ये देखिए अकाउंटेबल टू द COP एंड गवर्न्ड बाय द GCF बोर्ड। ये देखिए 24 मेंबर्स हैं इसमें, एंड हेल्प्स डेवलपिंग कंट्रीज इन अडेप्टिंग टू दिस क्लाइमेट चेंज एंड रिड्यूसिंग ग्रीन हाउस गैस एमिशंस। इंडिया की तरफ से NABARD इज द रिप्रेजेंटेटिव एजेंसी टू इम्प्लीमेंट दिस ग्रीन क्लाइमेट फंड। ये देखिए तो ग्रीन क्लाइमेट फंड का बोर्ड एस्टैब्लिश किया गया। ये देखिए ग्रीन क्लाइमेट फंड का बोर्ड एस्टैब्लिश किया गया, उसमें NABARD इंडिया की तरफ से रिप्रेजेंट कर रहा है। देखिए सो दिस वॉज इट। और फिर मैंने पता है क्या किया, फिर मैंने पूरा UNFCCC जिसका COP नंबर 26 चल रहा है, यूनाइटेड नेशन फ्रेमवर्क कन्वेंशन ऑन क्लाइमेट चेंज, मैंने सारे COPs एक जगह पे आपको दे रहा हूँ, मैं देख लीजिएगा COP नंबर 1 में क्या था, COP नंबर 2 में क्या था, गिव इट अ ओवरव्यू, COP नंबर 3 में क्या था, क्योटो प्रोटोकॉल, COP नंबर 4 में क्या हुआ, ये देखिए COP नंबर 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, नथिंग हैपेंड। ठीक है, इसमें COP नंबर 8 न्यू दिल्ली, देखिए यहाँ पर इसमें कुछ नहीं हुआ। इंडिया में न्यू दिल्ली में समिट हुआ है COP नंबर 8, याद रखिएगा 2002 में। It was 9 years almost lost by the COPs of UNFCCC. कोई discussion नहीं, कोई debate नहीं इसके बीच में, देखिए यहाँ पे। उसके बाद 2007 से बाली समिट, ये देखिए, उसके बाद Copenhagen 2009, ये देखिए, फिर देखिए this 2010 Cancun, जो famous है, देखिए Cancun में ही Green Climate Fund was established, you can see it here. That was it. इसको एक बार देख लीजिएगा, अच्छा रहेगा। और देखिए फिर उसके बाद COP नंबर 17 डरबन, COP नंबर 18 दोहा, COP नंबर 19, हर जगह मैंने बोल्ड में मार्क कर दिया है जो भी इंपॉर्टेंट है, बोल्ड में मैंने मार्क किया। COP नंबर 19 वार्सो, COP नंबर 20 लीमा वाज द प्रिपरेशन टुवर्ड्स द पेरिस एग्रीमेंट, एंड COP नंबर 21 पेरिस क्लाइमेट चेंज समिट। ये देखिए COP नंबर 22 मराकेश, COP नंबर 23 तलानोवा डायलॉग इज बॉर्न, और इस पे UPSC ने सवाल पूछा है तलानोवा डायलॉग, लास्ट ईयर 2020 का क्वेश्चन पेपर, इट्स क्लाइमेट चेंज, देखिए यहाँ पे। ठीक है, एंड उसके बाद देखिए फिर मींस जो भी इंपॉर्टेंट था मैंने पुटअप किया, एंड COP नंबर 26 ग्लासगो, जरूर से इस बार क्या क्या हुआ है ग्लासगो में याद कर लीजिएगा, और पास्ट में क्या क्या हुआ है यहाँ पे लिखा हुआ है देख लीजिएगा स्टूडेंट्स। ठीक है, so let's proceed ahead, this is all about this news. So do you agree that India's demand should be met? Yes, so where to link this news, India's demand should be met, climate change, yes, climate finance, it should be done by the developed countries to the developing countries.
बिल्कुल $1 trillion इट्स नीड ऑफ द आर। अगर आपको 2 डिग्री के अंदर रखना है टेम्परेचर राइज, तो आपको पैसे देना पड़ेगा। तो प्रीलिम्स के लिए जी ग्रीन क्लाइमेट फंड GCF बहुत इंपॉर्टेंट है, देख लीजिएगा स्टूडेंट्स। चलिए आगे बढ़ जाए हम लोग। नेक्स्ट इंडियन इकोनॉमी एंड डेवलपमेंट, देखिए पहला न्यूज कमिंग अप अपॉन द दिस इज यू कैन सी इट हियर, सेंटर रिलीजेस 17,000 crore टू स्टेट्स एज GST कंपनसेशन। ये देखिए GST कंपनसेशन सेस 17,000 crore सेंटर ने रिलीज कर दिया। ये देखिए स्टेट्स आर लाइक वेरी हैप्पी, स्टेट्स आर लाइक 17,000 crore रिलीज कर दिया यार, कितना अच्छा, हमारा पैसा हमें वापस मिल गया। जब आपका पैसा आपको वापस मिलता है, या आपका पैसा किसी ने लिया वो वापस देता है, या समवन ओज यू द मनी एंड गिव्स यू द मनी, देन इट फील्स कंप्लीटली रिलीफ। ये देखिए यहाँ पे इस जगह पे, सो हैव अ लुक, 17,000 crore GST कंपनसेशन सेस। आई होप यू नो अबाउट GST कंपनसेशन सेस, लेट मी गिव यू अ शॉर्ट ओवरव्यू। GST वॉज गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स, जब ये एक्ट पास किया गया गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स, तो सर्विस टैक्स वॉज अंडर द यूनियन गवर्नमेंट, गुड्स टैक्स वॉज अंडर द स्टेट गवर्नमेंट्स। तो स्टेट गवर्नमेंट से पूछा गया कि भाई अपना पैसा हमें दे दो, एक कॉमन अकाउंट रहेगा, मीन्स अपना टैक्स, आपका टैक्स और हमारा टैक्स, द टैक्स विल बी कलेक्टेड एट अ सिंगल पॉइंट, दैट्स इट, वन नेशन वन टैक्स कंसेप्ट। ये देखिए वन नेशन, यस COP इज ऑलमोस्ट एवरी ईयर, यस इट्स हेल्ड एवरी ईयर, इट्स हेल्ड लास्ट ईयर होल्ड नहीं हुआ COVID-19 के कारण। अब आपने कहा ओके सर वन नेशन वन टैक्स, यस, तो स्टेट्स ने, ये वही बात हो गई कि आपके घर घर में आपके पेरेंट्स ने कहा कि आप अर्न करना शुरू किए सैलरी, ज्वाइंट अकाउंट ओपन कर लेते हैं। ठीक है, आपने कहा कि ज्वाइंट अकाउंट तो मैं खर्चा कैसे करूंगा अपने ऊपर, ठीक है, सो दिस वॉज लाइक, तो फिर बोला गया नहीं ज्वाइंट अकाउंट ओपन करते हैं, पैसा आप विड्रॉ करना अपने हिसाब से। ठीक है, तो ये देखिए दिस इज अ कंसेप्ट ऑफ टैक्सेशन एट अ सिंगल पॉइंट फॉर द कस्टमर, यस। लेकिन इसमें स्टेट्स हैड टू गिव अवे देयर पावर ऑफ टैक्सेशन एंड सेंटर हैड टू गिव अवे देयर पावर इट्स पावर ऑफ टैक्सेशन टू अ सिंगल पॉइंट, दैट्स इट। ठीक है, GST काउंसिल बनाया गया इसी के लिए, और बोला गया दैट उसमें फिर टैक्स डिवीजन कर लेंगे हम लोग बाद में। इसके कारण कस्टमर के लिए तो अच्छा हुआ है, टैक्स एक ही लग रहा है, सिंगल पॉइंट टैक्स। लेकिन दिक्कत क्या हुई है, दैट फेडरलिज्म इंश्योर्स दैट पैसा भी बंट के चलना चाहिए, यस, फेडरलिज्म का ये कंसेप्ट है, सेंटर के अलग टैक्सेस, स्टेट के अलग टैक्सेस, एंड स्टेट्स हैव बिकम द नेट लूजर्स ऑफ द टैक्सेस, नेट लूजर्स। ये देखिए टैक्सेशन में उनको जितना इकट्ठा होता था पैसा, उससे कम इकट्ठा हो रहा है इसमें GST में। तो कहा गया अभी कम इकट्ठा होगा, बाद में बढ़ जाएगा ग्रेजुअली, बट अभी तो कम इकट्ठा होगा। स्टेट्स वर द नेट लूजर्स एंड दिस इज वाई सेंटर ने कहा कि स्टेट गवर्नमेंट्स को दैट आप लूज कीजिएगा, चिंता मत कीजिए, मैं आपको अलग से पैसा दूंगा, और इसके लिए मैं अलग से सेस लगाऊंगा कुछ कमोडिटीज के ऊपर, कुछ गुड्स के ऊपर सेस लगेगा, सेस मींस टैक्स ऑन टैक्स, दैट्स इट, टैक्स ऑन टैक्स लगा दूंगा मैं किसके, किस चीज के ऊपर, इमोरल गुड्स के ऊपर। ये देखिए इमोरल गुड्स एंड वाइट गुड्स, वाइट गुड्स मीन्स इलेक्ट्रॉनिक गुड्स, इमोरल गुड्स मीन्स पाप के गुड्स। ये देखिए पाप के गुड्स क्या होते हैं आपको पता है, ठीक है, इमोरल गुड्स वाइट गुड्स पे टैक्स ऑन टैक्स, एंड इवन दिस ऑटोमोबाइल्स के ऊपर इसके अलावा टैक्स ऑन टैक्स, और वही पैसा आपके खाते में चला जाएगा। तो जैसे फॉर एग्जांपल इमोरल गुड्स या वाइट गुड्स, मान लीजिए आपका रेफ्रिजरेटर है ₹20,000 का और उसके ऊपर टैक्स है 28% का, ठीक है, या दिस 28% का टैक्स है उसके ऊपर, तो जो टैक्स इकट्ठा होगा रेफ्रिजरेटर का उसके ऊपर सेस, ये देखिए अलग से, एंड दिस इज द रीजन दैट सेस वॉज क्रिएटेड 5 years के लिए। इसका नाम पड़ा GST कंपनसेशन सेस, कंपनसेशन भरपाई करने के लिए, टू कंपनसेट यू फॉर द लॉसेस, एंड स्टेट गवर्नमेंट्स को ये पैसा मिलना चाहिए, और वो अभी रिलीज किया गया। सेंटर ने लास्ट ईयर रिलीज करने से मना कर दिया था, कहा था नहीं है पैसा, एक्ट ऑफ गॉड। ये देखिए एक्ट ऑफ गॉड, सो दिस वॉज द रीजन, लास्ट इट वॉज नॉट रिलीज, दिस ईयर इट्स रिलीज एंड 17,000 crore। ये क्यों रिलीज किया, पैसा आ गया क्या, खूब पैसा आया है, कल ही हम लोगों ने देखा एडिटोरियल में, यस्टरडे वी सॉ इन द एडिटोरियल दैट ह्यूज अमाउंट ऑफ मनी हैज कम टू द सेंटर एट प्रेजेंट, ह्यूज अमाउंट, इतना ज्यादा टैक्स कलेक्शन हुए, ध्यान दीजिए टैक्स कलेक्शन
एंड टोटल कलेक्शंस ध्यान दीजिएगा, टोटल रिसीट्स या रिसीट्स यानी कलेक्शंस बाय द सेंटर हैज बिकम 96% राइज, इट हैज सीन 96% राइज ओवर 2019 के ऊपर, जब कोविड नहीं आया था, 2020 की बात छोड़ दीजिए, 2019 पे 96% राइज, ये वही बात हो गया कि लास्ट ईयर आपका सैलरी 50,000 रुपए, इस बार आपका सैलरी 96,000 रुपीज। ये देखिए फॉर एग्जांपल, आर यू गेटिंग द पॉइंट, 96% राइज इट्स ह्यूज स्टूडेंट्स, इतना ज्यादा पैसा। और इसीलिए एक सेकंड स्टेप लिया गया, स्टडी वी सॉ दिस आर्टिकल दैट सेंटर को अब पेट्रोल और डीजल पे एक्साइज ड्यूटीज कम किए जाने चाहिए या जीएसटी कंपनसेशन से देना चाहिए स्टेट्स को, एंड दोनों कर दिया सेंटर ने। देखिए न्यूज़पेपर में हम लोगों ने डिस्कशन किया एंड आज ये डिसीजन आ गया, एक्साइज ड्यूटी ऑन पेट्रोल कट बाय ₹5, डीजल बाय ₹10। ये देखिए सेंटर ने कट किया है। एंड व्हाट इज एक्साइज ड्यूटी, एक्साइज ड्यूटी इज अ ड्यूटी, इज अ टैक्स कलेक्टेड ऑन द मैन्युफैक्चरिंग ऑफ अ कमोडिटी, दैट्स इट। ये देखिए तो ₹100 से नीचे लाने के लिए पेट्रोल और डीजल के प्राइसेस के लिए किया गया। एक्साइज टैक्स इज अ टाइप ऑफ टैक्स चार्ज ऑन गुड्स प्रोड्यूस्ड विद इन द कंट्री, जब कोई गुड्स विद इन द कंट्री प्रोड्यूस होते हैं विद इन द कंट्री, तो उसके ऊपर जो टैक्स लगता है स्टूडेंट्स प्रोडक्शन के ऊपर उसे एक्साइज कहते हैं। जब गुड्स कंट्री के बाहर प्रोड्यूस होते हैं उसके ऊपर कस्टम ड्यूटी लगता है, कस्टम ड्यूटी, डू यू हैव यू हर्ड ऑफ इट, टेल मी स्टूडेंट्स। ये देखिए अब आप बोलेगा सर ये ₹5 per liter सर कम हो गया पैसा, यस अचानक से ₹116 चल रहा है, ₹117 112 आ जाएगा, ₹112 चल रहा है, ₹107 आ जाएगा, डीजल में भी ₹10 की कमी पर लीटर की बात चल रही है। एंड तुरंत स्टेट गवर्नमेंट्स हैव आल्सो अनाउंस दैट हम लोग भी स्लैश करेंगे फ्यूअल टैक्सेस, अल्टीमेटली इट्स डिगिंग अप द पॉकेट, यस लेट मी टेल यू, सारा पैसा निकल जा रहा है पेट्रोल एंड डीजल में अभी आज के समय 2 महीने से, आप देखिएगा। एंड दिस इज द रीजन, नाउ यू विल से दैट सर प्लीज ये बताइए सर कितना एक्साइज ड्यूटीज था, पेट्रोल पे ₹33 था, ₹33 एक्साइज ड्यूटीज वर देयर ऑन द पेट्रोल। ये देखिए द बेस प्राइस ऑफ पेट्रोल वॉज ₹47, ये देखिए पेट्रोल ₹47 का पड़ रहा है, ये देखिए उसके बाद फ्रेट चार्जेस 0.3, ये देखिए उसके बाद एक्साइज ड्यूटीज 33, उसके बाद डीलर रेट ये देखिए 3, उसके बाद वैट वही जीएसटी 25.31, देखिए यहाँ ह्यूज ह्यूज टैक्सेस, 33 + 25 कर लीजिए ₹58 टैक्सेस अपॉन द पेट्रोल, यू कैन सी इट हियर। सो व्हाट डज दिस सिग्निफाई, एंड क्या ये जो एक्साइज ड्यूटीज थी ये पहले कितनी थी सर बता दीजिए, ठीक है पहले कितनी, ये देखिए यहाँ पे फॉर कंटेक्स्ट द सेंटर हैड बीन लेविंग एक्साइज ड्यूटीज एंड सेस ऑफ 32.9 पर लीटर ऑन पेट्रोल एंड 31.8 पर लीटर ऑन डीजल, इट वॉज ₹3.56 पर लीटर इन 2014, यू कैन सी इट हियर, ₹3.56 पर लीटर 2014 में था एक्साइज ड्यूटीज और आज ₹32.90 पर रीन इन कर रहा है। सो होपफुली नाउ द इन्फ्लेशन शुड कम डाउन, लेट मी टेल यू पेट्रोल एंड डीजल पे इतना डिस्कशन क्यों होता है, व्हाई, बिकॉज पेट्रोल एंड डीजल पे डिस्कशन होता है बिकॉज एवरी कमोडिटी इज ट्रांसपोर्टेड ऑन द रोड्स बाय द ट्रक्स एंड ट्रांसपोर्टेशन में डीजल लगता है, डीजल के प्राइसेस अप होंगे सीधे सारे कमोडिटीज पर आपको दिख रहा है सर, वो सब्जियां देख लीजिए, वो वेजिटेबल देख लीजिए, आप शहर से थोड़ा सा दूर रह रहे हैं सब्जियों में ₹20 की बढ़ोतरी, मैं बता रहा हूँ आपको पर केजी, इट्स लाइक ह्यूज जंप। सो इट्स नॉट ओनली अबाउट पेट्रोल एंड डीजल, इट्स अबाउट एवरी कमोडिटी, इट डिग्स अप द पॉकेट, गेट द पॉइंट। तो ये देखिए स्टूडेंट्स, दिस इज दिस स्टेप शुड हैव बीन टेकन, अब स्टेप लिया गया ऑल बिकॉज दैट रेवेन्यूज हैव कम अप, इतना रेवेन्यूज आ रहा है कलेक्शंस, नाउ दिस टू स्टेप्स वर नीडेड एट दिस आवर, यस होपफुली द इन्फ्लेशन विल बॉयल डाउन, यस इन्फ्लेशन बढ़ने का एक बड़ा वजह फ्यूअल प्राइसेस होते हैं किसी भी कंट्री में। ये देखिए ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये दो चीजें आप देखिए, और एक न्यूज आया था कल, आरबीआई इश्यूज रिवाइज्ड पीसीए फ्रेमवर्क फॉर बैंक्स, लेट्स सी। तो ये देखिए ये न्यूज कहां लिंक करोगे आप, जीएसटी कंपनसेशन सेस एंड एक्साइज ड्यूटीज ऑन पेट्रोल कट बाय 5 एंड डीजल बाय ₹10,
आप ये कर सकते हो इन्फ्लेशन के टॉपिक में, यू कैन लिंक दिस न्यूज, हाउ टू कट डाउन इन्फ्लेशन, फ्यूल प्राइसेस शुड बी ब्रॉट डाउन, ठीक है। सेकंड पॉइंट रेवेन्यूज ऑफ द सेंटर, उस पर अगर कोई सवाल आ गया, फिस्कल डेफिसिट पर कोई सवाल आ गया, यू कैन लिंक दिस न्यूज आउट देयर। एंड एक्साइज ड्यूटीज कैन बी आस्क्ड इन द प्रीलिम्स, एक्साइज ड्यूटीज क्या होती है, कस्टम ड्यूटीज क्या होती है, दोनों में फर्क देख लीजिएगा, दैट्स इट स्टूडेंट्स। चलिए आगे बढ़ जाएं। आरबीआई रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कहा दैट बैंक को, बैंक के ऊपर मैं नजर रख रहा था, उसका नाम था उस एक्शन का प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन। नजर रखने को कहते हैं प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन, यस प्रॉम्प्ट ऑन द स्पॉट, ये देखिए करेक्टिव, आपको गलत रास्ते पे जाने से रोकने के लिए एक्शन, ये देखिए ऐसा एक्शन जो तुरंत लिया जाए और आपको करेक्ट कर दे आपके रास्ते को। तो आरबीआई का ये स्टेप प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन, व्हेन डिड इट कम इन द न्यूज, इट केम इन द न्यूज इन 2017 व्हेन मेनी बैंक्स वेंट इन टू लॉसेज ऑल बिकॉज ऑफ एनपीएस नॉन परफॉर्मिंग एसेट, ये देखिए नॉन परफॉर्मिंग एसेट सर क्या होता है, वॉट इज एनपीए, नॉन परफॉर्मिंग एसेट इन रिस्पेक्ट टू बैंक आर डिफाइंड एज द लोन्स ऑन विच इंटरेस्ट और प्रिंसिपल इज नॉट पेड फॉर 90 डेज। डू यू एग्री स्टूडेंट, 3 months तक अगर आपने लोन का ईएमआई नहीं दिया है, इक्वेटेड मंथली इंस्टॉलमेंट, लोन ले लिया आपने 10 लाख का, लोन ले लिया आपने 10,000 करोड़ का, आप हैं विजय माल्या फॉर एग्जाम्पल, एंड आपने ईएमआई नहीं दिया, आपका लोन हो गया एनपीए नॉन परफॉर्मिंग एसेट, ये देखिए। सो नॉन परफॉर्मिंग एसेट इज, इसका मतलब है आप लोन देने के काबिल नहीं है, या आप विलफुल डिफॉल्टर है, विलफुल डिफॉल्टर, हैव यू हर्ड दिस वर्ड, ये देखिए विलफुल डिफॉल्टर, जानबूझकर पैसा नहीं दूंगा, क्या कर लोगे, दिस इज द कंसेप्ट ऑफ व्हाट द दिस, जो लोग भागे हैं पैसा लेकर, लोन लेकर, विलफुल डिफॉल्टर कंसेप्ट, क्लासिकल एग्जाम्पल इज विजय माल्या। सो अल्टीमेटली दिस नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स, बहुत रीजंस हैं इसके, इसी को स्ट्रेस्ड एसेट्स भी कहते हैं, देखिए मेनी रीजंस, वन रीजन इज लैक्सिटी इन क्रेडिट रिस्क अप्रेजल, डू यू एग्री, एंड लैक्सिटी इन लोन मॉनिटरिंग इन द बैंक्स, यस। व्हाट इज द मीनिंग ऑफ क्रेडिट रिस्क अप्रेजल, जब लोन देने की बात आती है तो क्या आपका बैकग्राउंड चेक करना जरूरी होता है, यस। लेकिन आपका बैकग्राउंड कितनी बार बैंक्स नहीं चेक करते, मान लीजिए करप्शन है कहीं पे, तो यस यही हुआ है विजय माल्या के केस में या नीरव मोदी के केस में, यस। या एंड मेनी टाइम्स देयर इज अ प्रॉब्लम ऑफ मॉनिटरिंग ऑफ द लोन्स, दैट द पर्सन इज डिफॉल्टिंग, ईएमआई नहीं पे कर रहा, फिर भी बैंक वाले फोन नहीं कर रहे हैं। इन बोथ दीज केसेस दिस सिग्निफाइज अ प्रॉब्लम इन द मैनेजमेंट ऑफ द बैंक्स, डू यू एग्री, मैनेजमेंट, ये देखिए मैनेजमेंट ऑफ द बैंक्स में प्रॉब्लम है, और यही मैनेजमेंट ठीक करने के लिए पीसी आता है, प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन, पीसीए। 3 levels पे है ये, ये वैसी है जैसे कि आपके घर में, फॉर एग्जांपल आपने एक गलती की, तो उसके बाद ये आप 10th में गए, 10th में बोर्ड एग्जाम है, तो पेरेंट्स ने कहा भाई आज से घर से निकलना बंद, शाम को 6 बजे के पहले घर पे आना है, बाहर घर से खाना बंद, ठीक है, ये सारी चीज़ें। आपने कहा ये क्या है, आपने कहा लेवल वन रेस्ट्रिक्शन, ठीक है, पीसीए। गेट द पॉइंट, लोन देना बंद आपका, आप अभी लोन नहीं दीजिएगा किसी को, आपके यहाँ डिसीजंस नहीं लिए जाएंगे, आरबीआई विल टेक द डिसीजंस। देयर आर 3 levels, level 1, level 2, level 3, level 3 इज हाईएस्ट। गेट द पॉइंट स्टूडेंट्स, तो ये देखिए, तो बैंक्स में यही पीसीए फ्रेमवर्क लाया गया। व्हाट इज द मीनिंग ऑफ पीसीए फ्रेमवर्क, व्हेन वाज इट डिस्कस्ड इन एट द ग्लोबल लेवल, अ सिस्टम ऑफ प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन बेस्ड ऑन प्री डिटरमिन्ड रूल बेस्ड स्ट्रक्चर्ड इंटरवेंशन, रूल बेस्ड, अगर इतनी गलती करोगे तो ये खामियाजा भुगतना पड़ेगा, अगर इतनी गलती करोगे तो घर के अंदर रहोगे, अगर इतनी गलती करोगे रस्सी से बांध देंगे हाथ, अगर इतनी गलती करोगे रूम के अंदर बंद कर देंगे, ऐसा कंसेप्ट ये देखिए। सो वेयर वॉज इट डिस्कस्ड, इट वॉज डिस्कस्ड इन द बेजल कमिटी 1997, ये देखिए बेजल नॉर्म्स, हैव यू हर्ड ऑफ बेजल नॉर्म्स, यूपीएससी हैज आस्क्ड दिस टॉपिक In 2016 prelims, with which field is Basel norms related? It's banking sector. ये देखिए banking sector को strengthen करने के लिए, और यही Basel committee ने 1997 में कहा था that every country, the central bank of that country, the Reserve Bank of India, for example in India, should have a supervisory framework of intervening in the bank's management. ये देखिए अगर बैंक में कुछ गड़बड़ी हो रही है तो वहां का सेंट्रल बैंक प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन ले, यानी पीसीए का कंसेप्ट इंडिया में अकेला नहीं है, ग्लोबल लेवल पर दिया गया, बेसल कमिटी ने 1997 में दिया, ये देखिए कि बैंक्स को, बैंक्स के
एक्टिविटीज को रोकना पड़ेगा। लेवल थ्री का जो होता है ना, कंप्लीट रेस्ट्रिक्शंस, आपकी सैलरी पे रेस्ट्रिक्शंस, आपके बैंक ब्रांचेस ओपन करने पे रेस्ट्रिक्शंस, सैलरी पे रेस्ट्रिक्शंस, यस, एक एक रुपए पे रेस्ट्रिक्शन लेवल थ्री में। ठीक है, द फर्स्ट लेवल इज लोन बांटने पे रेस्ट्रिक्शंस, लेकिन लास्ट लेवल अगर उससे भी आप नहीं सुधरे, आपने कुछ नहीं सुधरते हैं, तो उसके बाद लास्ट में सैलरी रोक दी जाएगी। दैट्स इट, सैलरीज ऑफ द बैंक प्रोफेशनल्स, दैट्स इट। नो बैंक एक्सपेंशन, नो बिजनेस विदाउट, नो बिजनेस ऑफ टेकिंग अप, गिविंग अप द लोन्स विदाउट द प्रॉपर प्रॉपर एडवाइस बाई RBI या प्रॉपर सुपरवाइजरी एक्शन बाई RBI। ये सब कंसेप्ट इसमें रहते हैं, लेवल वन, लेवल टू एंड लेवल थ्री। ये देखिए, सो दिस इज इट, और यही प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन इंडिया ने भी लिया। ये देखिए स्टूडेंट्स, एंड दिस इज वॉट आउट यहाँ डिस्कस किया जा रहा है। PCA फ्रेमवर्क रिवाइज किया गया, क्या रिविजन की जरूरत पड़ती है? यस, इट डिपेंड्स, मीनिंग ऑफ रिविजन पैरामीटर्स। ये देखिए पैरामीटर्स, जैसे UPSC अपना पेपर्स बदलता है, पहले GS पेपर 1 एंड 2 थे, दो ऑप्शंस थे, रिवाइज कर दिया, अभी GS पेपर 4 हो गए, 1, 2, 3, 4 ऑप्शन एक हो गया। वैसे ही PCA फ्रेमवर्क, यू नीड रिविजन्स डिपेंडिंग अपन द टाइम्स एंड सर्कमस्टेंसेज, एंड इसीलिए PCA फ्रेमवर्क रिवाइज किया गया January 1, 2022 से। वही न्यूज आया, ये न्यूज अगेन आएगा January 1 को, आप देखिएगा। सो वेयर टू लिंक दिस न्यूज, नॉन परफॉर्मिंग एसेट, यस, लिंक दिस न्यूज नॉन परफॉर्मिंग एसेट, क्योंकि अभी भी बैंकिंग सेक्टर की हालत खस्ता चल रही है इंडिया में। सो यू कैन लिंक दिस न्यूज दैट रिसेंटली द RBI रिवाइज द PCA फ्रेमवर्क, प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन फ्रेमवर्क, कैन लिंक दिस फ्रॉम 2022। एंड PCA फ्रेमवर्क पर प्रिलिम्स में सवाल आ सकते हैं, किसने सेट किया था? बेजल कमेटी, स्विट्जरलैंड, 1997। देखिए एक NPA से क्या क्या इंपैक्ट पड़ते हैं, देखिए मैंने यहाँ लिखा हुआ, देख लीजिएगा स्टूडेंट्स। बैंक पे तो असर पड़ता ही है, पूरे के पूरे देश पे असर पड़ता है, देखिए यहाँ। तो आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स, नेक्स्ट टॉपिक ये देखिए, रोड किल एंड एक्सटेंशन रिस्क फॉर लेपर्ड्स हाइएस्ट इन नॉर्थ इंडिया। लेपर्ड, ये देखिए लेपर्ड, पैंथेरा पार्डस इज द नेम, साइंटिफिक नेम। क्या साइंटिफिक नेम इंपॉर्टेंट है? नहीं, लेकिन अब यहां दिया हुआ है इसलिए मैं यहां लिख रहा हूं इस जगह पे। सो ये पैंथरा पार्डस, ये क्लासिकल रोड किल एंड एक्सटिंक्शन रिस्क हाईएस्ट फॉर द लेपर्ड्स, 33 साल में एक्सटिंक्ट कर जाएगा ये लेपर्ड, कहा जा रहा है एक्सटिंक्ट फ्रॉम इंडिया। इज दिस अ मैटर ऑफ कंसर्न? व्हाट इज दिस एग्जांपल टॉकिंग अबाउट? ये इंडियन एक्सप्रेस में आ जाया है। व्हाट इज दिस एग्जांपल टॉकिंग अबाउट? इट टॉकिंग अबाउट ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट, ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट, यस। ये देखिए स्टूडेंट्स, ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट केस स्टडीज कम्स अप, एंड केस स्टडी में सबसे ज्यादा डेंजर पूरे विश्व में इंडिया में लेपर्ड्स को। ये देखिए, तो 83% इंक्रीज रिस्क ऑफ एक्सटिंक्शन इन नॉर्थ इंडिया ड्यू टू रोड किल। ये देखिए रोड किल, इट्स बिकॉज ऑफ हाईवे। तो ये वेयर टू लिंक दिस न्यूज, ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट में ये केस स्टडी है स्टूडेंट्स। एंड सेकेंड, हाईवे प्रोजेक्ट्स, ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर्स, क्या ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर्स बहुत बन रहे हैं? टेल मी, क्या हाईवेज बहुत बन रहे हैं? इसे कहते हैं हाईवेज या ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर का नेगेटिव पॉइंट। ये देखिए नेगेटिव पॉइंट, एनवायरमेंट पे असर। ये देखिए, सो दैट्स इट स्टूडेंट्स आउट हियर। इस दो जगह लिंक, ट्रांसपोर्ट इज अ टॉपिक ऑफ इंडियन इकोनॉमी, उसका नेगेटिव पॉइंट ही देखिए। ऐसी ऑलरेडी एलिफेंट्स को लेकर आ रहा है न्यूज बार बार ना, एलिफेंट्स ऑन द रेलवे ट्रैक्स एट न्यूमरस प्लेसेस। अभी क्लासिकल एग्जांपल केम अप इन नियर डिब्रू सैखोवा इन असम, डिब्रू सैखोवा के पास वहां पे भी रेलवे ट्रैक डाला गया है। जस्ट 2 months बैक द न्यूज केम अप। सो इसे याद कर लीजिएगा स्टूडेंट्स, ठीक है? ये ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट एनवायरमेंट का टॉपिक, GS पेपर 3 मेंस दिस क्वेश्चन, दिस टॉपिक कैन कम अप। नेक्स्ट, पैराशूट यूनिट प्रैक्टिसेस कॉम्बैट मैनोवर्स, ये आर्मी कंडक्ट्स एयरबोर्न एक्सरसाइज इन ईस्टर्न लद्दाख। ये 2 दिन पहले का न्यूज है, आई कुड नॉट डिस्कस। अब ये द हिंदू का न्यूज है। सो व्हाट डज दिस सिग्निफाई? इज इट इंक्रीजिंग इट्स कॉम्बैट कैपेबिलिटीज? कॉम्बैट कैपेबिलिटीज टू टैकल चाइना, बस ये और कुछ नहीं, ठीक है? यही इंपॉर्टेंस है यहाँ पे इस न्यूज का, ठीक है?
कॉम्बैट कैपेबिलिटीज। ईस्टर्न लद्दाख बहुत हाई लेवल पर, हाई आल्टीट्यूड पे वो प्लेटो है, पठारी क्षेत्र है, इट्स ऑन अ वेरी वेरी हाई आल्टीट्यूड दिस प्लेटो ऑफ लद्दाख, एंड वहां पे ये एक्सरसाइज चल रहा है। ये देखिए, एंड ये देखिए एक और भी न्यूज, ये देखिए वैल्यू एडिशन के लिए 2021, ये देखिए दो एक न्यूज छूट गए थे कल से। 2021 अमंग अर्थ हॉटेस्ट ईयर सेज यूएन एज क्लाइमेट नीड स्टार्ट, दो दिन पहले का न्यूज है। अमंगस्ट अर्थ हॉटेस्ट ईयर्स, यस देखिए 2014 से 2021 तक, 2014 से 2021 तक सेवन ईयर्स रिकॉर्ड किए गए, ऑल हैव बीन द हॉटेस्ट इन द हिस्ट्री ऑफ द अर्थ। ये देखिए क्या कितने खराब रिकॉर्ड्स तोड़ रहे हैं ह्यूमन सिविलाइजेशन। ये देखिए द ईयर 2021 इज नाउ एक्सपेक्टेड टू क्वालिफाई अमंग द हॉटेस्ट सेवन इन द हिस्ट्री, ऑल ऑफ देम रिकॉर्डेड सिंस 2014। ये देखिए, एंड ये किसने कहा है, वर्ल्ड मेटेरियोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन WMO, वही तापमान चेक करता है। ये देखिए, सो लिंक दिस न्यूज इन क्लाइमेट चेंज एंड ग्लोबल वार्मिंग, यस लिंक इट दैट 2021 विल बी अमंगस्ट द अर्थ हॉटेस्ट ईयर एज पर द रीसेंट डेटा ऑफ WMO। कुछ भी आएगा ग्लोबल क्लाइमेट चेंज के ऊपर, ग्लोबल वार्मिंग के ऊपर, ये केस स्टडी आप लिंक कर सकते हैं। एंड ये देखिए, वेटरन पेडल्स इन टू थर्ड गिनीज रिकॉर्ड, इट विल नॉट कम इन UPSC बट स्टेट सर्विसेज में ये आ सकता है। ये देखिए, स्टेट सर्विसेज एंड कॉम्पिटिशन एग्जाम्स रिमेनिंग में ये आ सकता है। एंड लेफ्टिनेंट कर्नल भारत पन्नू साइकिल फ्रॉम गुजरात टू अरुणाचल इन 9 days, 7 hours and 5 minutes, यू कैन सी इट हियर, थर्ड गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बाई साइकिलिंग अक्रॉस द कंट्री फ्रॉम गुजरात टू अरुणाचल प्रदेश कवरिंग 3,800 kilometers इन 9 days, 7 hours and 5 minutes, यू कैन सी इट हियर। सो दैट्स इट, ये यूपीएससी नहीं लेकिन स्टेट सर्विसेज इट कैन बी आस्क्ड, ठीक है। So that was it from my side, students, for today's news and current affairs. Ek news reh gaya, yes, I'll discuss it. Set up police complaint authorities, NHRC tells Union Home Ministry and the states. National Human Rights Commission, Rashtriya Manav Adhikar Ayog, National Human Rights Commission, ye dekhi. Was it established in 1993 as per the Paris Principles? पेरिस प्रिंसिपल्स के तहत ग्लोबल लेवल पर कहा गया था दैट एवरी कंट्री शुड फॉर्मुलेट अ इंस्टीट्यूशन फोकसिंग अपॉन ह्यूमन राइट्स, एंड पेरिस प्रिंसिपल्स कैन कम अप इन यूपीएससी प्रीलिम्स विद विच फील्ड इज पेरिस प्रिंसिपल्स रिलेटेड, इट्स ह्यूमन राइट्स कमीशन। ये देखिए, एंड एनएचआरसी वॉज एस्टैब्लिश्ड आफ्टर दैट इन इंडिया, एंड एनएचआरसी ने क्या कहा, ध्यान दीजिएगा, 15 ईयर्स आफ्टर द सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्शन इश्यू किए थे पुलिस रिफॉर्म्स के लिए। यस, पुलिस रिफॉर्म्स का टॉपिक है। देखिए यहाँ पे, नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन हैज आस्क्ड, अब वही जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा था, नाउ एनएचआरसी इज सेइंग दैट फॉर्मुलेट पुलिस, सेटअप कीजिए पुलिस कंप्लेंट अथॉरिटीज। ये देखिए, पुलिस कंप्लेंट अथॉरिटीज, यस, द एनएचआरसी कोर एडवाइजरी ग्रुप ऑन क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम रिफॉर्म्स has said there is an immediate need to set up police complaint authorities at the state level and district level as per the Supreme Court directives. 15 saal pehle Supreme Court ne kaha tha, aaj tak nahi liya gaya step. And ye police complaint authorities kyun banaya jaye? Dekhiye, the core group which met on August 18 recommended to the MHA and the states that the status of the compliance should be displayed on the websites of ministry एंड स्टेट होम डिपार्टमेंट। ये कल न्यूज आया था द हिंदू के ऑनलाइन पोर्टल पर, वेरी इंपॉर्टेंट पुलिस रिफॉर्म्स के लिए। पुलिस रिफॉर्म्स, डू वी नीड पुलिस कंप्लेंट्स अथॉरिटीज, टेल मी, पुलिस कंप्लेंट्स देखने के लिए, टेल मी स्टूडेंट्स, यस। तो पुलिस रिफॉर्म्स में प्लीज लिंक दिस न्यूज, पुलिस रिफॉर्म्स इज नॉट ओनली अबाउट कि पुलिस के अंदर क्या क्या रिफॉर्म्स हो रहे हैं या पुलिस पब्लिक रिलेशंस में क्या रिफॉर्म्स हो रहे हैं, इट ऑल्सो इंक्लूड्स दिस पॉइंट that police complaints authorities and grievance redressal mechanism should be set up. Yes, shikayat ke liye ek authority set up karna zaruri pad gaya hai at present. So ise link kar dijiyega, NHRC ne ye kaha hai, theek hai. So link it in police reforms. Police reforms includes setting up of police complaint authorities. That's it, mains ke liye itna kaafi hai is topic se, and prelims ke liye Paris principles are related with what? It's NHRC. आज के लिए इतना काफी है स्टूडेंट्स, धन्यवाद कोऑर्डिनेट एंड कोऑपरेट करने के लिए साथ में इस सेशन में, एंड आई होप यू एंजॉयड द सेशन अ लॉट,
एंड COPs मैंने अटैच कर दिया, दिवाली गिफ्ट है मेरी तरफ से आप लोगों के लिए। COPs का पूरा लिस्ट यहाँ पे है, देख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा, सवाल यहाँ से निकलेंगे इस बार प्रीलिम्स में, और मेंस में इट विल गिव अ वैल्यूएबल वैल्यू एडिशन टू यू। सो दैट्स इट स्टूडेंट्स फ्रॉम माई साइड फॉर टूडे, टेक केयर, गुड डे अहेड, एंड दिस इज द टेलीग्राम चैनल unacademy_anurag_singh, जुड़ जाइएगा इस सेशन के फ्री PDF के लिए, फर्दर अपडेट्स के लिए, और मिलते हैं आधे घंटे में द कंसेप्ट यूट्यूब चैनल पर फॉर फर्दर डिस्कशंस ऑन आर्टिकल्स एंड एडिटोरियल्स। द कंसेप्ट यूट्यूब चैनल अनअकैडमी का चैनल जहां पे मैं एडिटोरियल डिस्कशन करता हूं, ठीक है। तो नमस्कार, जय हिंद, एंड फिर से दिवाली की शुभकामनाएं आप सभी लोगों को। तो इस साल बस आप समझ लीजिए दैट अब समय आ गया है दिवाली के तुरंत बाद अपनी तैयारी शुरू कर दीजिएगा जोर शोर से। अगर ज़रा भी आप लैक्स कर रहे हैं अभी तो आप बस दो दिन के बाद यू हैव टू बिगिन विद द फुल माइंडेड, फुल डिवोशन, फुल डेडिकेशन द UPSC प्रिपरेशन फॉर 2022। अगर नहीं शुरू कर पाए 5 या 6 तारीख के बाद से तैयारी, तो यू विल बी लूजिंग वन एवरी मोमेंट एवरी डे अगर आप तैयारी शुरू नहीं करते हैं। तो शुरू कर दीजिएगा आप दो दिन के अंदर प्रिपरेशन UPSC का सीरियसली 2022 के ईयर के लिए। दैट्स इट, टेक केयर। एडिटोरियल्स